सो गाइस आज अनबॉक्स करेंगे ये 12 इंचेस का इको फ्रेंडली राइटिंग टैबलेट, जिसमें आपको मिलती है काफी सारी यूनिक और इंटरेस्टिंग फीचर्स जो हम इस वीडियो में आगे देखने वाले हैं। गाइस इसके अलावा एक ही 8.5 इंचेस एलसीडी राइटिंग टैबलेट भी मार्केट में अवेलेबल है, जिसका एमआरपी 150 रुपीज है और मेरे पास ये पिंक कलर में है। गाइस दोनों ही टैबलेट्स की फीचर्स बिल्कुल सेम है, डिफरेंस सिर्फ इनके साइज में है। तो आज मैं अनबॉक्स कर रही हूँ ये 12 इंचेस वाला राइटिंग टैब। इसमें आपको मिलता है एक ये पेन, जिसकी हेल्प से इस टैब पर आप राइटिंग, ड्राइंग और कैलकुलेशंस कर सकते हैं। सो गाइस मैं यहाँ पर आपको ड्रॉ करके दिखा रही हूँ। आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए कि मैंने कौन सा कैरेक्टर ड्रॉ किया है। और गाइस वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। गाइस इस टैब का एमआरपी 300 रुपीज है और इस इरेजर और डिलीट बटन की हेल्प से आप सब कुछ इरेज कर सकते हैं।